वाटरफॉल के अंदर बैठे हुए हम, और ये सोनू देख तैयारी बैठा दी है बिल्कुल फिर दोबारा से वाटरफॉल के अंदर जाने के लिए यहाँ पर बनाएगा। बहुत ज़बरदस्त। और इधर ये एडवेंचर्स रोप वे है। देखिए रोप वे के लिए तैयारी करते हुए ये अपना पहलवान भाई बाहुबली। अंदर पानी में घुसते कह रहा है कि पानी बहुत ठंडा है। ये थोड़ा सा घबराते हुए थोड़ा थरथराते हुए जाना। लाइव चल रहा तू आई मत। अरे थोड़ा सा तो रहे को